हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल, वेलकम बैक टू LKO बाइकर्स। और आज हम करने जा रहे हैं फसिनो न्यू मॉडल BS6 का रिव्यू। तो सबसे पहले इसका वॉक अराउंड दिखाते हैं। ये रेड कलर में, इसमें 7 कलर्स हैं, 1 2 3 4 5 6 7। तो ये 7 कलर आपके सामने हैं पूरे के पूरे। और बेसिकली फ्रंट में इसका जो चेंज किया गया है, ये क्रोम थोड़ा सा लगा दिया गया है यहाँ पे और ये इधर कलर एकदम एग्रेसिव कलर दिख रहा है। UBS का ग्राफिक्स यहाँ पे दिया है, प्लस आगे डिस्क दिया है यहाँ पे। और मीटर काफ़ी कुछ चेंज किया है इन्होंने। और ऑन करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, इको का दिया है, ए दिया है और इंजन का साइन दिया है। प्लस यहाँ पे लाइट हो, लो बीम, हाई बीम, इंडिकेटर्स, हॉर्न, प्लस ये ऑन ऑफ का दिया है और ये स्टार्टअप है। और एक चीज़ और सबसे बढ़िया इसमें दी गई है कि आप न्यू करके इधर करते हो तो यहाँ पे आपका ये ऑन हो जाता है। ये यहाँ पे आपका सीट पूरा ऑन हो जाता है। वहाँ से ये टूल किट वगैरह दी है, पेट्रोल का। तो यहाँ पे की नहीं दी है नहीं। ये काफ़ी अच्छा फीचर, पीछे से थोड़ा वाइड कर दिया है, थोड़ा ओवल शेप में। तो काफ़ी मज़ा आ रहा है देखने में। इसकी टेस्ट राइड जैसे ही मिलती है मैं आपको ज़रूर एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। वैसे बैठते हुए देखते हैं तो काफ़ी कंफर्ट लेवल काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो सिटिंग पोजीशन काफ़ी अच्छी है। और ये अगर आप लखनऊ से हैं तो ये चौक वाले शोरूम में आके आप ले सकते हैं। सातों के सातों कलर अवेलेबल है यहाँ पे और आपको मिल जाएगी आसानी से। और अगर आप मेरा नाम लेंगे तो थोड़ा बहुत डिस्काउंट भी आपको मिल सकता है। तो ये थी इसकी फसिनो BS6 का एक छोटा सा रिव्यू। अगर बाइक अवेलेबल होती है टेस्ट राइड के लिए तो टेस्ट राइड भी आपको ज़रूर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर एंड सी यू सून।